आज तो इस चोर को मोदी जी भी नहीं बचा सकते, क्योंकि इस चोर ने दुनिया की सबसे कीमती चीज चुराई है और इन जानवरों के अंदर छुपा दी है। तो चलो सबसे पहले इस गधे को तोड़ कर देखते हैं। अरे दोस्तों, इस गधे में तो वह कीमती चीज नहीं है। चलो अब इस पालतू कुत्ते को तोड़ कर देखते हैं, हो सकता है वह कीमती चीज इस कुत्ते में ही हो। अरे दोस्तों, वह कीमती चीज इस कुत्ते में भी नहीं है। अब ये दो जानवर ही बचे हैं। चलो इनको तोड़ कर देते हैं, इसमें वह कीमती चीज मिलती है या नहीं उसको देखने से। रुक जा बेटा, अगर तू अपने माँ बाप से प्यार करता है तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करके 5 सच्चे मित्र को भेज दे। शाम तक खुशखबरी मिलेगी। अगर माँ बाप से प्यार नहीं करता तो इस वीडियो से दूर ही रहना। और हाँ, जाते जाते कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखना। अरे दोस्तों, इन दोनों जानवर को भी तोड़ दिया, फिर भी वह कीमती चीज नहीं मिली।